रहमतुल्लाहि व वरक आज का इंसान इंसान कहने के लायक नहीं मौलाना यूनस का बहुत ही प्यारा बयान हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए जज़ाक अल्लाह हदीस में आता खुदा दिल के बीमारी के दरवाजे खोल देगा आदमी तो अपना दुश्मन आप है मिलावट नहीं है आदमी आज तो कुत्ते और से ज्यादा नीचे गिर गया अपने मफाद के लिए दूध में मिलावट तेल में मिलावट हैवानियत से ज्यादा गंदा आदमी दवाई जो इंसान की जरूरत है उसमें भी मिलावट कोई दरिंदा इतना है, गिरा हुआ नहीं है ये ताज का इंसान गिरा हुआ है धनिया उसको सुखाकर लीज को सुखाकर धनिया में डालकर बेच रहा आयल को तेल में मिलाकर के बेच रहा पेट्रोल में घासलेट मिलाकर डीजल मिला करके कर बेच रहा यह आज का पढ़ा लिखा मोहजब इंसान है इसको इंसान कहते हैं आज के जमाने का डिग्री वाला बोले आदमी दुनिया तरक्की पर है इसको तरक्की कहते हैं जो इंसानों की जिंदगी को बर्बाद करे ये सब बेयकनी की बीमारी है मालिक को पहचानता तो ये गंदी हरकत नहीं करता नहीं मेरा मेरा राजिफ है मेरा मालिक है मेरा कोई पैदा करने वाला है मेरे, मेरे को जिसके सामने जाना है जिसको इसका हिसाब देना है मुझे उस मालिक के सामने हाजिरी देनी है और अपनी जिंदगी का हिसाब देना है मैं गलत जिंदगी गुजार के नहीं जा सकता मैं मखलूक के हाथ से बच जाऊंगा मैं खालिद के हाथ से नहीं बच सकता वो बड़ी कुदरत और ताकत वाला है और उनके सामने किसी की नहीं चलती सब कुछ उसके कब्जे कुदरत में है यकीन बन जाने के बाद आदमी अंदर आ जाए ना यकीन जबान के बोल को नहीं कहते जबान झूठी भी बोलती है इसको ईमान नहीं कहते हाँ जबान से क्या बोलेगा बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर बहुत अच्छा हुआ मिले और दिल में कह रहा कम वक्त काय को तो मिला महंगाई के जमाने के अंदर जबान कुछ कह रही दिल कुछ कह रहा अल्लाह के नजीक जबान का एहतवा नहीं अल्लाह की निगाह कल्प पर पड़ती इंसान के दिल पर अंदर क्या है अंदर क्या बना इसके अंदर ईमान बना नहीं बना यकीन बना नहीं बना हमारा ताल्लुक बना नहीं बना मोमिन का दिल जमीन आसमान से ज्यादा वसी है रवीन आसमान में ताकत नहीं खुदा के बर्दाश्त करने की अल्लाह ने मोमिन के दिल में इतनी ताकत रखी है अल्लाह की जात के वजूद को समोले अपने दिल के अंदर ईमान को उतार ले दिल की कीमत इसी से है ईमान इसकी जगह का नाम है एक बारिश जबान का बोल दिल में उतर जाए अल्लाह हमारे रब है और हजरत मोहम्मद सल्ला वल्लम हमारे आखिरी नदी है ये दिल का विजदान बने दिल का विजदान अंदर बात उतर जाए ये सात फुट की जिंदगी में तब्दीली आएगी पांच फुट की जिंदगी में साढ़े पांच फुट की जिंदगी में तब्दीली आएगी फिर वो ईमान घर में आएगा फिर वो ईमान कारोबार में आएगा वो ईमान दुनिया की मार्केट में आएगा फिर वो ईमान ऊपर तक जाएगा जब अंदर आएगा और जब अंदर नहीं आता तो दुनिया के किसी महकमे में नहीं आता रोते रहो सारी जिंदगी के लिए इस अमन अमन की बात दुनिया करता है अल्लाह की कसम ईमान आए बगैर अमन नहीं आ सकता दारी नहीं आ सकती बोलते रहो कानून बनाते रहो कुछ भी करते रहो जब तक आदमी बनता नहीं कोई चीज दुनिया में खैर की आती नहीं और बनने का रास्ता ईमान अल्लाह पर ईमान अमन इससे आएगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आदि से रहे आदि हमारी बात तेरी समझ में नहीं आती अरे आदि क्यों नहीं ईमान पर आता है मा अमनाओ इस्लाम क्यों आप इस्लाम से रुके हुए हो चले हजूर आप कैसे जानते मैं क्यों रुका हुआ हूँ वरमा तुम्हारे जहन में ये बात बैठी हुई नहीं बैठी हुई कि हमको अरबों ने निकाल दिया हमारी कोई कीमत नहीं हमारी कोई पोजीशन नहीं यही बात तो तुम्हारे दिल में बैठी हुई है कहा यही बात है फरमाया आदि सुन ले अल्लाह एक वक्त लाएगा इस ईमान की बरकत से इतनी खैर आएगी दुनिया में एक वक्त आएगा ये गिरे पड़े ये फाकमत जो भूख से जमीन पर लौटते हैं जमीन नमाज की सफों में गिर जाते हैं भूख की वजह से एक दूसरे के पीछे तालीम में बैठते हैं बदन पर ढंग का कपड़ा नहीं है इसके लिए अपना शकर छुपाने के लिए एक दूसरे के पीछे बैठते हैं इतनी गुर्बत खुद रसूल अरे सब ने फरमाते हैं मैंने आपको बैठकर नमाज पढ़ते देखा मैंने कहा हुजूर और आपका उसूर मैं आपको बैठता हूँ बैठकर नमाज पढ़ता हुआ देख रहा हूँ भूख की वजह से खड़ा नहीं हो सकता इतनी गुणवत्त इतनी तंगी यही बात है ना तुम्हारे सामने कहा यही बात है जैसे आज अरे तब यू है बेचारे सीधे साधी लोग ठीक है बिचारे कल में नमाज वाले इनको कुछ काम नहीं है बिचारों को जब इसका लेके फिरते हैं नहीं बुजुर्गो ये कहने वाला नंबर एक का पागल है दुनिया के अंदर इनकी निगाहों की जो बुलंदी है खुदा की कसम अपनी जगह पर अखबार पढ़ने वालों में वो निगाहों की बुलंदी नहीं ये अखबार में पढ़ता है अखबार की दुनिया झूठी दुनिया होती है ये अपने आंखों से देखता है दुनिया में जाकर अपनी जान लगाकर दुनिया में चलता फिरता है इसकी आंखें जो देखती है वो किताब पढ़ने वालों की आंखें नहीं देखती इसकी निगाहों की जो बुलंदी है वो हमारे तुम्हारी निगाहों की बुलंदी नहीं हो सकती बुजुर्गो दोस्तों इनकी सादगी पर मत जाओ इनका मामला तो अल्लाह से है ऊपर वाला फैसला करेगा तबली के चलने फिरने से कुछ नहीं होगा ये तो चलेंगे फिरेंगे अल्लाह से मांगेंगे अल्लाह करेगा और अल्लाह अपनी कुदरत से करेगा और कौन को क्या बोल सकता है कि अल्लाह कैसे करेगा तो पूछने की जरूरत है अल्लाह कैसे करेगा हमसे पूछ के करेगा अल्लाह ताला अरे जिस दिन करेगा पता भी नहीं चलेगा वो अच्छी अच्छों की खोपड़ी दुरुस्त करना जानता है अच्छे अच्छों की स्कीमों को उलटना जानता है वो अपनी बात चलाना जानता है एक वक्त आएगा सारी दुनिया मिलकर के भी चाहे अल्लाह के दीन को मिटा दे अल्लाह अपने दिन को दुनिया पर गालिब करके रहेगा उसका वादा है जिसके जिंदगी में दीन होगा हम आहम्मद होंगे ईमान होगा अल्लाह उसकी रोजी को दुरुस्त करेगा रोजी अल्लाह ने किसी इंसान के हवाले नहीं की रोजी का मालिक तो ऊपर वाला है जरूरतों की पूरे करने वाली जात ऊपर की है और कादी सुन ले जकत के देने वाले सब होंगे जकत का लेने वाला कोई नहीं होगा और कर कहते अल्लाह मेरे को माफ करे मैंने दो चीजें देख ली जिस तरह के महल के माल के जमा करने में मैं भी था उस औरत को मैंने आकर हट करके वापस जाते हुए भी देख लिया अभी जिंदा रहेगा तो ये भी देख लेगा कि जकत के देने वाले सब होंगे जकत का लेने वाला कोई नहीं होगा ओलमा फरमाते हैं यह वक्त उमर अब्दुल अजीज रज्ला के जमाने में आया इतनी फरावानी इतनी खैर वरकत थी कि जकत के लोग लेके फिरते थे लेने वाला कोई नहीं होता था इतनी खैर बरकत आई थी हज़रत जमात से फरमाते जमात अभी नमाज नहीं आई कहा कि अल्लाह एक है मैं अल्लाह का नबी हूं और सिला रह करो खानदान वालों के साथ और देखो जमात ईमान आएगा ना नु मीनू सबुल दुनिया की राहों में अमन आएगा हाँ। दारी आई आए। ईमान इतनी खैर की चीज यहां आना चाहिए ईमान यहां अंदर उतरना चाहिए जिसका ताल्लुक दिल से यह जिंदगी बदलता है ईमान अंदर आने के बाद एक आदमी बुजुर्गो दोस्तों अच्छे कपड़े पहने तो अकड़ता है अकड़ता नहीं अकड़ता हाँ अच्छे कपड़े पहने कहते चटकते मटकते चलता है और सीधा साधा कपड़े पहना हो तो उसको अकड़ नहीं आती और जेब में पैसे हो तो तो भी अकड़ता है अकड़ता नहीं अकड़ता नोट होना अकड़ता है और नोट ना तो कोई भाव नहीं रहता इसका और कोई पूछता भी नहीं इसको एक साथ के लोग कहते थे सलाम वालेकुम सलाम वालेकुम बोले पहुंचा दूंगा पहुंचा दूंगा लोग बोलते क्या पागल हो हम आपको सलाम करते और तुम कहते पहुंचा दूंगा अरे बोले इस महले में मैंने जिंदगी गुजारी गरीब का मेरे को कोई सलाम नहीं करता था आज दो पैसे आए तो सब सलाम कर रही है पैसे को सलाम है मेरे को सलाम नहीं है मैं तो पहले भी था ईमान खुदा की ताकत का नाम है जब अंदर आ जाता है तो इंसान में तब्दीली आ जाती है इसको ईमान कहते तो चोरी नहीं होगी कहीं कोई किसी की बहू बेटी को निगाह उठाकर नहीं देखेगा अल्लाह के रसूल रसूस फरमाते हैं तू बहू बेटी के बारे में पाक दामन रहे अल्लाह तेरी बहू बेटी को पाक दामन रखेगा तो मेरे प्यारे भाइयों बुजुर्गों जिस तरह मौलाना यूनस ने इस बयान में बहुत ही अच्छी कारगुजारी बयान की गई है कि जिंदगी किस तरह बसर करनी चाहिए और किन तरीकों पर अमल करना चाहिए इसी में हमारी आखिरत की भलाई है हम तो बयान को सुनकर आप लोगों तक पहुंचा देते हैं कि इसकी वजह से किसी की ज़िंदगी बदल जाए हमारी ज़िंदगी बदल जाए हम सब की ज़िंदगी बदल जाए और आखिरत के लिए हम कुछ काम करें तो इसमें हमारी भलाई है और आखिरत के लिए कुछ कर देंगे कम से कम मरकज़ जाया करें शब जुम्हे शबी जुम्मे को जाया करें और पांच वक़्त की नमाज़ पढ़ा करें और कम से कम महीने में से रोज़े लगाएँ तो बहुत बाबरगत चीज़ है जजाकल्ला माशा अल्ला।